वेलकम टू ऑब्जेक्टिव वाला चैनल। आज हम लोग सीखने वाले हैं हिक्कप्स का हिंदी मीनिंग क्या होता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो हिक्कप्स का हिंदी मीनिंग होता है हिचकी या हिचकी लेना। ठीक है, तो इसका मीनिंग हो जाता है हिक्कप्स का हिचकी या हिचकी लेना। चैनल पर पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लो ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए आपके अपने फैमिली दोस्तों के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।